हेलो मिस्टर कलीम, प्लीज़ पिक अप द कॉल। कलीम जी, कोई आपको तहे दिल से याद किए हैं। आपके चाहने वाला का कॉल आया है। मिस्टर कलीम, प्लीज़ पिक अप द कॉल। कोई आपसे बहुत ही अर्जेंट बात करना चाहते हैं। तो कलीम जी, कृपया फ़ोन उठाइए और बात कीजिए। कोई आपका बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं बात करने के लिए। प्लीज़ फ़ोन उठाइए और बात कीजिए। मिस्टर कलीम, कृपया फ़ोन उठाइए।